आपके पास वन प्लस 7 या फिर 7 सीरीज़ का कोई भी फ़ोन है, तो यहाँ पे आप माइक्रोफ़ोन की प्रॉब्लम को कैसे फ़िक्स कर सकते हैं। माइक्रोफ़ोन अगर आप कनेक्ट करना चाहते हैं लेकिन साउंड क्लियर नहीं आ रहा है, बैकग्राउंड नॉइज़ ज़्यादा आ रही है या फिर कनेक्ट हो रहा है या नहीं हो रहा है, ये भी नहीं आपको पता चल रहा है, तो इस प्रॉब्लम को फ़िक्स करने के लिए ना आप यहाँ पे जाएंगे सेटिंग पे, और यहाँ पे सबसे पहले ना आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार के ऑप्शन पे जाएंगे और यहाँ पे आप देखेंगे कि ईयरफोन का आपका ये जो नोटिफिकेशन का आइकन है ये ऑन है या नहीं है। अगर नहीं है तो इसे ऑन कर लेंगे। इसके बाद बैक करेंगे और आप जाएंगे साउंड एंड वाइब्रेशन पे। ये साउंड एंड वाइब्रेशन है। इसके बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा एडवांस सेटिंग, डिफ़ॉल्ट रिकॉर्डर का ऑप्शन है। यहाँ पे 2 ऑप्शन मिलेंगे, तो इसको ना ये ऑटो सेलेक्टेड आपका सेट रहता है। ऑटो सेलेक्टेड में क्या रहता है कि आप माइक्रोफ़ोन ऐड करते हैं नहीं करते हैं, इससे कोई दिक्कत नहीं है। आपका जो साउंड है वो आपकी ये सिस्टम के माइक्रोफ़ोन से रिकॉर्ड होता है, ठीक है, और आपको पता ही नहीं चल रहा होता है। आप सोचेंगे मैंने तो कनेक्ट किया था, लेकिन ये जो साउंड आ रहा है वो एक्चुअल में आपके माइक्रोफ़ोन, जो सिस्टम वाला माइक्रोफ़ोन होता है उससे रिकॉर्ड हो रहा होता है। तो आपको क्या करना है, ऐड ऑन कर देना है। ऐड ऑन करेंगे तो यहाँ पे आप जब भी अपना माइक्रोफ़ोन ऐसे कनेक्ट करेंगे ना, तो यहाँ पे आपको आइकन देखने को मिल जाएगा स्टेटस बार में, और अगर आइकन नहीं आया है तो एक बार फिर से आप ऐसे करके कनेक्ट करेंगे तो आइकन शो हो जाएगा, ठीक है। तो देख सकते हैं ये आइकन आ गया है, यानी कि आपका माइक्रोफ़ोन कनेक्ट हो चुका है सक्सेसफुली। अब जो साउंड रिकॉर्ड होगा वो आपके माइक्रोफ़ोन से होगा रिकॉर्ड, ठीक है। और एक बार आपने सेटिंग ऑन कर दी है तो बार बार ऑन करने की ज़रूरत नहीं है, बस एक बार ऑन करके आप छोड़ दोगे। जब भी आप माइक्रोफ़ोन अपना अटैच करोगे तो आपके माइक्रोफ़ोन से साउंड रिकॉर्ड होगा। तो इस टाइप से आप अपनी प्रॉब्लम को फिक्स कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।